मौसमी बीमारियां पशुपालक और पशुओं दोनों को ही बड़ा परेशान करती है। परेशानी तब बड़ी हो जाती है जब सर्दी के मौसम में पशुओं को सर्दी लग जाती है, जुखाम हो जाती है और दूध तुरंत से घट जाता है। अब सर्दी का भी समाधान करना है, साथ ही साथ पशु गाभिन है तो वह गाभिन भी रहे, इस चीज़ का भी ध्यान रखना है। और दूध भी नहीं घटे, दूध भी तेज़ी से वापस बढ़ जाए, यह भी ध्यान रखना है। तब समस्या अधिक विकराल हो जाती है। ऐसे समय में जो अंग्रेजी दवाइयाँ हैं वह तुरंत आराम तो देती है, लेकिन पशुओं के दूध का उत्पादन बनस्पत घटता हुआ ही चला जाता है। ऐसे समय में आपको देसी दवाइयों पर निर्भर होना पड़ता है, लेकिन समस्या यह है कि जानकारी के अभाव में हम ऐसी चीज़ उपयोग में नहीं ला पाते हैं, जिसकी वजह से ऐसे पशुओं का देसी इलाज जल्दी से जल्दी और तुरंत किया जा सके। नमस्कार दोस्तों, आप देख रहे हैं फार्म टॉक और मैं जयपाल सिंह राठौड़। आज मैं आपको ऐसी देसी दवाई जो कि पशुओं में सर्दी जुखाम और उसकी वजह से होने वाले दस्त दोनों को ही समाप्त करेगी, वह बता रहा हूँ। अगर आज आप इस चैनल पर नए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर से कर लें, साथ ही साथ नज़दीक दिए गए बेल आइकन पर भी क्लिक करें ताकि नोटिफिकेशन भी ऐसे वीडियो की आपको सबसे पहले मिले। चलिए शुरू करते हैं। आप इन चीज़ों का दो तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं, एक काढ़ा बनाकर और दूसरा सीधा ही मिक्सी में पीस कर। इसके लिए आपको किन इंग्रेडिएंट की ज़रूरत पड़ेगी वह भी आप नोट कर सकते हैं। इसके लिए सबसे पहले आपको ज़रूरत पड़ेगी गुड़, आंवला, सौंठ और शहद। इन चार चीज़ों के मिश्रण से हम ऐसी शानदार दवाई बता रहे हैं आपको, जो काफ़ी पशुपालक उपयोग भी करते हैं। जो उत्तर भारत के पशुपालक हैं वह इससे निरंतर उपयोग करते हैं, लेकिन सभी लोग इससे वाकिफ़ हों, इस बारे में मैं आपको जानकारी दे रहा हूँ। आपको दो चीज़ें इस्तेमाल करनी है, आंवला और अदरक। इन चीज़ों को आप सूखा और चाहे से आपको मात्रा यदि इसकी हरी भी मिले यानी कि कच्ची भी मिले तो भी आप उसका इस्तेमाल कर सकते हैं। क्वांटिटी नोट कर लीजिए। इसके लिए आपको 250 ग्राम गुड़ की ज़रूरत होगी और आंवला यदि सूखा मिल रहा है तो वह मात्रा 100 ग्राम ली जानी चाहिए। और यदि हरा आंवला मिल जाता है, आपको सर्दी के मौसम में हरा आंवला आसानी से मिल जाता है, इसलिए उसकी मात्रा 250 ग्राम लेनी चाहिए। और यदि आपको अदरक कच्चा नहीं मिल रहा है, सूखा मिल रहा है, तो आप 25 ग्राम सौंठ इसके लिए इस्तेमाल करें। और यदि आपको कच्चा अदरक मिल जाता है तो वह 50 ग्राम अदरक की मात्रा ली जानी चाहिए। इसमें 50 ग्राम शहद मिलाया जाना चाहिए। इन चारों चीज़ों का मिश्रण है। किन पशुओं को यह दिया जा सकता है और किन को यह नहीं देना चाहिए, यह भी जानना बेहद ज़रूरी है। जो मैंने ये मिश्रण बताया है, इसको बनाने की प्रक्रिया भी बताता हूँ। साथ ही आप ये ध्यान रखें, इन चारों चीज़ों के मिश्रण से जो गाभिन पशु है उनमें समस्या यह आती है कि वह गाभ गिरा सकते हैं। ऐसे में आपको किन चीज़ों का उपयोग करना चाहिए और किन का नहीं करना चाहिए वह भी जान लें। जो गाभिन पशु है उनको 200 से 250 ग्राम गुड़ पानी में उबाल कर आराम से ठंडा कर लें, अच्छा ठंडा हो जाए। उसके पश्चात उसमें 100 ग्राम सूखा आंवला मिला दें, सूखे आंवले का पाउडर बनाकर उसमें मिला दें और उसमें 50 ग्राम शहद की मात्रा डाल दें। यह आप गाभिन पशु को दे सकते हैं, इससे कोई परेशानी नहीं होगी और यह आजमाया हुआ है। इसी के साथ यदि पशु गाभिन नहीं है तो 250 ग्राम गुड़ को उबाल लें और उसके अंदर 100 ग्राम सूखा आंवला मिक्स करके उसे उबाल लें। साथ ही उसमें 25 ग्राम सौंठ को भी उबालें और ठंडा हो जाए। उसके पश्चात उसमें 50 ग्राम शहद मिला दें और इसको नाल के द्वारा पशु को पिला दें। यदि वह नाल से नहीं पीता है तो आप उसे खल इत्यादि के अंदर भी मिक्स करके दे सकते हैं। यदि आपको हरा मिलता है तो 250 ग्राम गुड़ को पानी में अच्छे तरीके से उबाल लें। उबालने के पश्चात 250 ग्राम आंवला छील कर बिना गुठली के उसमें डालें और 50 ग्राम अदरक को उसी के अंदर पीस लें। उसके पश्चात 50 ग्राम शहद को उसमें मिलाकर पशु को यह दिया जा सकता है। इससे फ़ायदा यह होगा, एक तो दूध के अंदर कमी नहीं देखने को मिलेगी और दूध बढ़ने लग जाएगा, साथ ही साथ जल्दी से जल्दी पशु को आराम मिलेगा। और सर्दी की वजह से पतले दस्त लग जाते हैं, गाय भैंसों में पतले दस्त सर्दी के बाद तुरंत लगते हैं, इससे भी यह परेशानी को ख़त्म करता है। ये सर्दी जुखाम खांसी और पतले दस्त
चारों बीमारियों का तुरंत आराम देने वाला उपाय है। इस उपाय को यदि आप पशुपालक करेंगे तो बेहद ही कम खर्चे में आप उसको तुरंत रिलीफ भी दे पाएंगे, साथ ही दूध के उत्पादन में भी कमी नहीं होगी। सबसे बड़ी खास चीज़ इसकी ये है कि दूध के उत्पादन को कम नहीं होने देता है और जल्दी से तुरंत ही पशु अपने पुराने दूध पर आ जाता है और गोबर भी वह सही से करने लगता है। काफ को भी इसकी मात्रा यदि आप देना चाहें तो 1 साल से अधिक के काफ को, यानी कि 1 साल से लेकर 2 साल के को इसकी मात्रा आधी दी जानी चाहिए, और 1 साल से कम का यदि काफ है और वह 1 महीने से अधिक का है तो इसकी मात्रा का 5वां हिस्सा उस काफ को दिया जाना चाहिए। यह भी आपके लिए ध्यान देना काफ़ी ज़रूरी है। आशा है जो मैंने आपको जानकारी दी है पसंद आई होगी। पसंद है तो इस वीडियो को अन्य पशुपालक मित्रों के साथ भी शेयर करें। धन्यवाद दोस्तों।